اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. رحم الله من قرع الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك الخلائق أجمعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صاحب الحوض والكوثر والطاج والمخبر والخطبة والمنبر والوجه الأنور والخد الأحمر والجبين الأزهر والحسب الأطهر والنسب الأشهر النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الأبتعي الوتي التامي الحجازي العربي الرسول المصدق المصطفى الأمجد المحمود الأعمد مولانا مولى الكونين جد الحسن والحسين نبي القاسم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله العظم مولانا حجة ابن الحسن أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم والذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. کل کی گفتگو ہماری رسالت نظام رسالت اور انتظام امامت کے حوالے سے آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کر رہا تھا کہ اگر عظمت رسالت کو درک کرنا ہے تو اس کا بہترین وسیلہ اور ذریعہ امام ہے اور اگر امام کا تعارف حاصل کرنا ہے تو امام کے بہترین معرف کو نبی کہتے ہیں. نبی کا فریضہ ہے کہ وہ امام کو پہچنوائے, امام کا فریضہ ہے کہ وہ نبی کی عظمت و بلندی و مقام کو کائنات کے اوپر آشکار کرے. یہ مشہور و معروف آیت کہ جسے میں نے آپ کے سامنے عنوان کلام قرار دیا سورہ جمعہ کی دو آیتیں کہ جہاں خداوند عالم گفتگو یہاں سے شروع کر رہا ہے کہ یسبحو للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, تسبیح کرتے ہیں اللہ کی, پاکی بیان کرتے ہیں ہر وہ کہ جو اس آسمان و زمین میں پائے جاتے ہیں. کون اللہ کہ جو ملک ہے, قدوس ہے, عزیز ہے, حکیم ہے. اور اب خداوند عالم اپنی دوسری صفت بیان کر رہا ہے جہاں خدا نے یہ بتایا کہ میں ملک ہوں, جہاں خدا نے یہ بتایا کہ میں قدوس ہوں, جہاں خدا نے یہ بتایا کہ میں عزیز ہوں, جہاں خداوند عالم نے یہ بتایا کہ میں حکیم ہوں, اور اسی سے مربوط کر کے بلا فصل خداوند عالم یہ بھی بیان کر رہا ہے کہ اسی خدا کی ایک صفت اور ایک کمال یہ ہے کہ ہو الذی, وہی خدا, بعث فی الامیین رسولا, کہ جس نے امیوں کے درمیان میں ایک رسول بھیجا.
یتلو علیہم آیاتہی، اور خالی رسول کو بھیجنے کا تذکرہ کر کے قدرت خاموش نہیں ہو گئی، بلکہ یہ بتا رہی ہے کہ ہم نے بھیجا ہے تو کاہے کے لیے بھیجا ہے. پہلی پہچان اس کی یہ ہے کہ یتلو علیہم آیاتہ، پہلی پہچان اس کی یہ ہے کہ وہ لوگوں کے اوپر اللہ کی نشانیوں اور اللہ کی آیتوں کی تلاوت کرے. وَيُزَكِّيهِمْ، اور ان کا تزکیہ نفس کرے. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دے. اور فرمایا یہ نبی کی صفت بیان کی جا رہی ہے، لیکن جو گفتگو خدا کو کرنی تھی اس سے پہلے یہ بتایا کہ یہ عمل انجام دینے والا کون ہے. آپ جانتے ہیں اسی طریقے سے کہ ہر پیغام کی اہمیت پیغام بھیجنے والے سے ہوتی ہے. اگر پیغام بھیجنے والا بلند مرتبہ ہے تو اس کے پیغام کو وہی اہمیت دی جائے گی، اگر پیغام بھیجنے والا کوئی معمولی انسان ہے تو اس کی پیغام کی اہمیت کا آپ زیادہ احساس نہیں کریں گے. کس نے بھیجا، سب سے پہلے یہ دیکھا جاتا ہے کہ کہنے والا کون ہے، بعد میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ کیا کہہ رہا ہے. بے شک یہ ضروری ہے، یہ کہا گیا ہے، اور آپ جانتے ہیں اچھی طریقے سے کہ یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ کون کہہ رہا ہے، بلکہ یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا کہہ رہا ہے. بے شک بالکل صحیح مقولہ، اس سے مجھے انکار نہیں ہے کہ یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا کہہ رہا ہے، یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ کون کہہ رہا ہے. لیکن ہر جگہ یہ قانون لاگو نہیں ہوتا، بلکہ کہیں کہیں ایسا قانون ہوتا ہے کہ اس کے برعکس پہلے یہ دیکھا جاتا ہے کہ کہنے والا کون ہے، پھر یہ دیکھا جاتا ہے کہ کیا کہہ رہا ہے. غور فرما رہے ہیں، بے شک یہ قانون بالکل صحیح ہے، فیکٹ ہے، حقیقت ہے کہ یہ دیکھنا چاہیے کہ کہنے والا کیا کہہ رہا ہے، یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ کہنے والا کون ہے. لیکن ہر شخصیت کے حوالے سے یہ قانون لاگو نہیں ہوتا، بلکہ کہیں کہیں پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ کہنے والا کون ہے، بعد میں دیکھیے کہ کہنے والا کیا کہہ رہا ہے. یہی غلطی ہوئی تھی شیطان سے، اس نے یہ دیکھا کہ کیا کہہ رہا ہے، یہ بھول گیا کہ کون کہہ رہا ہے. توجہ رکھیے گا، نتیجہ کیا نکلا کہ اللہ کی جنت سے بھی نکالا گیا، رجیم بھی بن گیا. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے. لہذا قدرت یہ بتانے سے پہلے کہ ہم نے جو نبی بھیجا اس کی خصوصیت کیا ہے، پہلے یہ بتا رہی ہے کہ کس نے بھیجا. اپنے صفات و کمالات کو بیان کر رہا خدا. لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، ساری کائنات اس کی تسبیح و تقدیس کر رہی ہے، جو کچھ آسمان و زمین میں سب اس کے سامنے سجدہ ریز ہیں، سب اس کی تسبیح و تقدیس کر رہے ہیں. وہ خدا ملک ہے، قدوس ہے، عزیز ہے، حکیم ہے. ملک ہے یعنی صاحب اختیار ہے، قدوس ہے یعنی قداست اس کا حق ہے، عزیز ہے یعنی طاقتور ہے، حکیم ہے یعنی جو کام کرتا ہے حکمت کے ساتھ کرتا ہے. توجہ رکھیے میں کیا عرض کر رہا ہوں، حکمت کے ساتھ عرض کرتا ہے. تو اب اپنے آپ کو بتانا ہے نبی کو بھیجنے کا، توجہ رکھیے گا، بتانا یہ ہے کہ ہم نے جو نبی بھیجا اس کی خصوصیت کیا ہے. لیکن اس کو بتانے سے پہلے قدرت یہ بتا رہی ہے کہ میں کہ جو بھیجنے والا ہوں میری خصوصیت کیا ہے. اگر یہ سمجھ لو کہ بھیجنے والا کون ہے تو جسے بھیجا جا رہا ہے اس کی عظمت خود بخود آشکار ہو جائے گی. بھیجنے والا ملک ہے یعنی صاحب اختیار ہے، تو جسے بھیجے گا وہ احمد مختار ہوگا، بے اختیار نہیں ہوگا. رکھیے گا، اگر صاحب اختیار کسی کو بھیجے گا تو مختار بنا کے بھیجے گا، ایسا نہیں بھیجے گا کہ جو ہمارے اور آپ جیسا مجبور انسان ہو. اگر قدوس بھیجے گا تو قداست کے ساتھ بھیجے گا، اگر عزیز بھیجے گا، طاقتور بھیجے گا، قوت رکھنے والا بھیجے گا، تو کسی کمزور کو نہیں بھیجے گا بلکہ کسی طاقتور کو بھیجے گا. حکیم ہے، اگر کسی کو بھیجے گا تو پڑھے لکھے کو بھیجے گا، جاہل کو نہیں بھیجے گا. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. یہ خصوصیت سے خالی اللہ یہ کہہ کے اگر چپ ہو جاتا کہ ہم نے امیوں میں ایک رسول بنا کے بھیجا، اور اسی کو مسلمانوں نے پکڑ دیا کہ امیوں میں ایک رسول آیا، یعنی جاہلوں میں ایک رسول آیا، لہذا جو ماذا اللہ رسول آیا وہ بھی جاہل ماذا اللہ. توجہ رکھیے گا، لیکن یہ بھول گئے کہ ہو الذی بعث فی الامیین، کے بعد یہ بھی خدا بتا رہا ہے کہ ہم نے جاہلوں میں ایک نبی بھیجا. لیکن ذرا اس کی خصوصیت تو دیکھ لو، یتلو علیہم آیاتہ، وہ آیتوں کی تلاوت کرنے والا ہے. جو آیتوں کو جانتا نہ ہو وہ تلاوت کہاں سے کرے گا. وہ یزکیہم، اور ان کا تزکیہ نفس کرنے والا ہے. جس کا تزکیہ نفس خود نہ ہو وہ دوسروں کا تزکیہ نفس کہاں سے کرے گا. وہ یعلمہم الکتاب والحکمہ، کتاب و حکمت کی تعلیم دینے والا ہے. جو خود کتاب و حکمت
حکمت نہ جانتا ہو وہ کتاب و حکمت کی تعلیم کہاں سے دے گا؟ ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر. یہ عزیزان کرام کے لیے ایک چیز ہوتی ہے موقع اور مطلب پرستی, انسان کی فطرت ہوتی ہے. کہا جاتا ہے نا کہ جب کسی نے سوال کیا یہ امام حسنی کی بات ہے, ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر, آنے والا, مجھے پورا واقعہ آپ کی خدمت میں نہیں بیان کرنا ہے, آنے والا آ کر کے امام سے سوال کرتا ہے, امام مولا کائنات سے کہ مولا یہ بتائیے کہ میں آیا ہوا ہوں اور مجھے جو ہے آپ کا ماننے والا ہوں اور مجھے کچھ سوالات کرنے. تو امام نے کہا تو جھوٹ بولتا ہے, تو میرے افراد میں سے نہیں ہے بلکہ تجھے شاہ روم نے بھیجا ہے, معاویہ کے پاس بھیجا تھا, اس کے سے کوئی جواب نہ بن پڑا تو اس نے مجھے میرے پاس بھیج دیا. کہا بے شک مولا آپ صحیح کہہ رہے ہیں. کہا ٹھیک ہے میرے بچوں میں لکھ دیا ایک سے پوچھ لے. تو ان 10 میں سے ایک سوال اس کا یہ تھا, 10 میں سے ایک سوال یہ تھا کہ حق و باطل کے درمیان میں کتنا فاصلہ ہے, حق و باطل کے درمیان میں کتنا فاصلہ ہے. امام نے آواز دی کہ حق و باطل کے درمیان میں 4 انگول کا فاصلہ ہے, جو کانوں سے سنا جائے وہ باطل ہے, جو آنکھوں سے دیکھا جائے وہ حق ہے. اور فرمانے ہاں تو ایک انسان کی فطرت ہے کہ اکثریت سنے سنائے پہ اعتبار کرتی ہے, دیکھنے کی زحمت نہیں گوارا کرتی. ہمارے اور آپ کی بھی یہی بات ہے. اب بات آئیے تو عرض کر دوں آپ کی خدمت میں, ہماری اور آپ کی بھی عادت یہی ہے کہ بھئی جو سن لیا اسی پہ بھروسہ کر کے بیٹھ گئے, ہے کہ نہیں ہے؟ کبھی زحمت گوارا نہیں کی. زاکر نے جو کچھ ممبر سے بیان کر دیا, آیت ہے روایت ہے, بھروسہ کر لیا. کبھی توفیق نہیں ہوئی تو جا کے اٹھا کے دیکھے کہ کہنے والے نے صحیح کہا کہ غلط کہا, ہے کہ نہیں ہے؟ تو ہماری اور آپ کی عادت ہے کان پہ بھروسہ کرتے ہیں, آنکھوں پہ بھروسہ نہیں کرتے. امام آواز دیتے کہ نہیں, کانوں سے جو سنا جائے وہ باطل ہے, جو آنکھوں سے دیکھا جائے حق وہی ہوتا ہے. اکثرن غالباً یہ جملہ اس ساتھ میں حساب میں لگا ہوا ہے. کبھی کبھی لیکن ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو آنکھوں سے دیکھا جائے وہ بھی باطل ہوتا ہے. بکواس کریں میں کیا عرض کرنا چاہتا ہوں. تو امام آواز دیتے کانوں سے سنا جائے. دیکھو جب بھی گفتگو کرنا تو دیکھی دکھائی باتوں پہ گفتگو کرنا, بحث کرنا تو دیکھی دکھائی باتوں پہ بحث کرنا, سنی سنائی باتوں پہ بحث نہ کرنا, ہے کہ نہیں ہے؟ آیت پیش کی جا رہی ہے, سیاق نکال دیا, سباق نکال دیا, درمیان سے کوئی بات پیش کر دی, ہے کہ نہیں؟ قرآن کہہ رہا ہے لا تقربوا الصلاۃ, نماز کے قریب نہ جاؤ. ہم کائے کو نماز پڑھنے لگے؟ قرآن کہہ رہا ہے لا تقربوا الصلاۃ, نماز قریب نہ جاؤ. کیا کیا؟ سیاق کو کاٹ دیا, آخری جملہ کھا گئے. وہ کیا تھا؟ لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, نشے کے عالم میں نماز کے قریب نہ جاؤ. سن لیا مولانا نے کہا, ملا صاحب نے کہا, مفتی صاحب نے کہا کہ نماز کے قریب نہ جاؤ, یہ بھول گئے کہ ساتھ میں لگا ہوا جملہ بھی ہے. تو مسلمانوں نے یہ جملہ تو پکڑ لیا کہ خدا کہہ رہا ہے کہ ہم نے امیوں میں سے ایک رسول بھیجا, یہ بھول گئے کہ یتلو علیہم آیاتی ہی بھی ہے, یزکیہم بھی ہے, ویعلمہم الکتاب والحکمہ بھی ہے. غور کیجئے گا اذان گرامی, اسی لیے ہم پہ, میں اس سے پہلے بھی مجلس میں عرض کر چکا ہوں کہ ہم پہ علم کے حصول کو واجب قرار دیا گیا کہ علم حاصل کرو. سوال کرنے والے نے امام سے سوال کیا ہے کہ مولا یہ بتائیے کہ آپ کا سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ بہت امپورٹنٹ بات ہے, یہ ہمارے اور آپ کے لیے بھی ہے, اور اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ مولا کائنات اور اہل بیت کے دشمن لوگ کیوں ہوئے. پورا فلسفہ امام بیان کر رہا ہے. سوال کرنے والا سوال کر رہا ہے مولا یہ بتائیے کہ آپ کا سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ میں اپنی بات کو روک کہ میں آپ سے سوال کروں, یہ بتائیے کہ میں آپ سے سوال کروں کہ اہل بیت کا سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ ہم سے اگر سوال کیا جائے ایک فہرست مرتب کر لیں گے, فلاں آیا تھا خانہ فاطمہ زہرا پہ جب دروازہ گرایا, جلتا ہوا دروازہ گرایا گیا, مولا کائنات کے گلے میں رضوان ظلم کر پھندہ ڈالا گیا, انہیں کشا کشا, ایک فہرست, امام حسن کو زہر سے شہید کرنے والا, امام حسین پہ کربلا میں ظلم کرنے والا, امام سجاد پہ ظلم کرنے والا, امام محمد باقر کو شہید کرنے والا, امام جعفر وغیرہ وغیرہ, ایک لمبی فہرست تیار ہو جائے گی. غور کریں ہے کہ نہیں ہے؟ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ یقین مانیے کہ جہاں آ کے انسان کی عقلیں حیران ہو جائے. تھوڑی سی توجہ سن لیں تاکہ میں اپنی تمہیدی مرحلے سے گزر جاؤں, میں اپنی مندر پہ آ جاؤں گا. ایک سلوات پڑھ دے محمد والے محمد. عقلیں حیران ہو جاتی. کلام الامام امام الکلام, امام کا جو کلام ہوتا ہے وہ کلاموں کا امام ہوتا ہے. یعنی کیا مطلب؟ امام کبھی بھی شاخوں پہ انگلی نہیں رکھتے بلکہ جڑ کو بیان کرتے ہیں, حقیقت کو بیان کرتے ہیں کہ اسے سمجھ لو خود بخود پورا درخت سمجھ میں آ جائے گا, پوری بنیاد سمجھ میں آ جائے گی اگر جڑ کو سمجھ لیا جائے. امام ہمیشہ بنیاد کو بیان کرتے ہیں کہ اسے سمجھ لو, مصداق پہ انگلی نہیں رکھتے مفہوم پہ انگلی رکھتے. تھوڑی سی سب گفتگو ہے اس لیے کہ مجھے ابھی تک پڑھا لکھا مجمع نہیں ملا. ماشاء اللہ سے بافہم لوگ ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, اور ماشاء اللہ سے اکثریت کیا ایسی کہ جو اچھی خاصی اردو جانتی ہے. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. فرمایا
हमेशा मफहूम को बयान करते हैं। मफहूम समझ लो, अब ये अगर मफहूम समझ लिया, अगर मिज़दाक बयान किया जाए तो एक शख्स समझ में आएगा। और करें आप, अगर मिज़दाक बयान किया जाए तो एक शख्स समझ में आएगा, अगर मफहूम बयान कर दिया जाए, कानून बयान कर दिया जाए, तो अब इस कानून में जो फिट हो जाए तवज्जो रखिएगा, वो सब के सब एक साथ आ जाएंगे। कभी कभी मिंबर पे खुतबा देने अली इब्न अबी तालिब खुतबा देते देखते मौला ने एक जुमला कहा, कहने लगे कि वो शख्स झूठा है जो ये कहे कि मेरी कोई हसरत नहीं, वो शख्स झूठा है जो ये कहे कि मेरी कोई, हम लोग कभी कहते कोई तमन्ना वमन्ना नहीं है, कोई ख्वाहिश नहीं, पूछने पे आ जाइए तो एक लंबी फेहरिस्त हमारे सामने रख देंगे। तवज्जो रखिएगा, है कि नहीं? हर इंसान, हमारी और आपकी भी आदत है, अक्सर कहते ना ये जुमला, कहते हमारी अब कोई ख्वाहिश नहीं, कोई तमन्ना नहीं है, लेकिन अज़ीज़ाने गिरामी आप गिनवाइए और उनकी जिंदगी में, निजी जिंदगी में देखिए, अमली तौर के ऊपर, प्रैक्टिकली तौर पे गौर कीजिएगा तो बेशुमार तमन्नाएं, बेशुमार ख्वाहिशें, तवज्जो रखिएगा, इंसान मुतालबात अपनी जिंदगी में रखता है कि नहीं है। मौला ने कहा वो शख्स झूठ बोलता है कि जो ये कहे कि मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है, मेरी कोई तमन्ना नहीं है। एक शख्स खड़ा हो गया दरमियान से, मौला आपसे भी एक सवाल है, कहने कहो क्या आपकी भी कोई ख्वाहिश है, आपकी भी, आप तसव्वुर कीजिए, देखिए सवाल करने वाले कई तरह के होते, इसका तजुर्बा हम लोगों को ज्यादा होता है, या फिर स्कूल वगैरह में टीचर्स वगैरह को ज्यादा होता है जो होते हैं, या फिर हम लोगों को टीचर्स वगैरह को जो होता है वो तजुर्बा नहीं होता जो हम लोगों को होता है। इसकी वजह यह कि टीचर्स से जो स्टूडेंट सवाल करते हैं हमेशा सीखने के लिए सवाल करते हैं, लेकिन हमसे सवाल करने वाले खाली सीखने के लिए सवाल नहीं करते, बल्कि इनकी कई किस्में होती हैं। कुछ वो होते हैं कि जो वाकया नहीं जानते, जानने के लिए सवाल करते हैं, नहीं जानते पूछ रहे कि भाई ये बता दीजिए, बता दिया गया। कुछ जानने के लिए सवाल नहीं करते, बल्कि इसलिए सवाल करते हैं कि मौलाना को या साहिबे इल्म को ये बताया जा सके कि हम भी कुछ जानते हैं, है कि नहीं? तीसरी किस्म और है, एक वो होती है कि जो इल्म हासिल करने के लिए सवाल करे, एक वो किस्म होती है कि जो इल्म हासिल करने के लिए नहीं पूछती बल्कि ये बताने के लिए पूछती कि हम भी कुछ जानते हैं। तीसरी किस्म और है, न इल्म हासिल करना न ये बताना कि हम कुछ जानते हैं, बल्कि मकसद सवाल का ये होता है किसी सूरत से इनकी टांग पकड़ के खींची जाए। गौर करें, है कि नहीं? मैं हम लोगों का तजुर्बा होता है, रसूलुल्लाह के फूफाजाद, खालू के चचाजाद, नाना का नाम बताइए, ये कोई सवाल है? कोई हम कोई हिस्टोरियन है या हमने कोई हिस्ट्री पूरी खंगाल रखी है? किसी ने भी सवाल की हिस्टोरियन नहीं बता पाएगा, इतनी लंबी आप बुनियाद में और इतना डीपली जाके अगर नबी के रिश्तेदारों के बारे में सवाल कीजिएगा। तो ऐसे लोग होते, यकीन मानिए अहले बैत के साथ न इल्म हासिल करने वालों ने कभी सवाल किया, ना किसी में यह तो जुरात नहीं थी कि अहले बैत के सामने ये सभी सुनवान से सवाल करें कि हम भी कुछ जानते। ये तीसरी किस्म सवाल करने वालों की ज्यादा थी, ये बताने के लिए कि किसी सूरत से ऐसा सवाल अहले बैत से करो कि इनकी फजीलत को कम किया जा सके, इनकी अजमत को घटाया जा सके। आप उठा के तारीफ देख डालिए, जो भी मौलाए कायनात से सवाल आते हो आप उनकी फेरिस देख डालिए, अजीब अजीब सवाल, एक भेड़ पकड़ के लेके आ गए, भेड़ शीप जिसे कहते हैं, भेड़ पकड़ के लेके आ गए। मौला ने इधर दावा किया, सलूनी सलूनी, भेड़ पकड़ के लेके आ गए। मौला जरा ये बता दीजिए कि इसमें बाल कितने, आप तसव्वुर करें, यह सवाल इल्म हासिल करने के लिए, ईमानदारी से बताइए, सवाल से समझा जा सकता है सवाल करने वाले की नीयत, मकसद का पता चलता है, इस भेड़ में बाल कितने। मौला ने जवाब दिया कि अगर तेरे अख्तियार में शुमार करना होता तो कसम खुदा की बता देता, लेकिन शुमार करना तेरे अख्तियार में नहीं है, बस इतना समझ ले कि जितने इसके बाल हैं अल्लाह ने उतने फरिश्ते खल्क किए हैं, ये सारे फरिश्ते मिलकर तुझ पर, तेरे खानदान पे लानत भेज रहे हैं। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद, आप तसव्वुर करें, ये सवाल है कोई अजीब और गरीब, नौजवान बैठे हुए लिहाजा उन तक बात को पहुंचाने के लिए इल्म की अहमियत के हवाले से मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं, ये गुफ्तगू कर रहा हूं कि सवाल करने वाला का मकसद क्या है। एक पैर जमीन पे, दूसरा पैर रकाब में, एक पैर जमीन पे कहां जा रहे हैं? मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए नहीं जा रहे हैं, मिंबर पर खुतबा देने के लिए नहीं जा रहे हैं, अपने किसी काम जंग के मैदान में जा रहे हैं, तलवार लड़ानी है, सर कलम होने हैं, खून बहना है, तवज्जो रखिएगा, है कि नहीं? ये कितना इंपॉर्टेंट, अब यहां कितना कंसंट्रेशन चाहिए इंसान को, पढ़ाई से ज्यादा कंसंट्रेट होना पड़ेगा, इसलिए कि यहां जान पे बनी हुई है, जंग पे जा रहे हैं, और एक शख्स खड़ा हो जाता है, मौला एक सवाल का जवाब दे दो। अच्छा, सवाल भी ऐसा टिपिकल मसला, इतना टेढ़ा मसला कि जिसके बारे में आप तसव्वुर नहीं कर सकते, फिकही मसला, कि अगर मौला ने इसका जवाब न दिया होता तो आज तक फुकहा परेशान रहते,
सवाल इतना डिफिकल्ट मौला, एक सवाल है, पूछो क्या पूछना चाहते हो? कब मौला ये बताइए कि बकरी है पाक जानवर, कुत्ता है नजीस जानवर? बकरी है पाक जानवर। मैं अक्सर इस वाक्य को बयान करता हूं इस वाक्य की अहमियत के उनवान से कि मौला की अजमत देखिए, इससे सिर्फ मौला के इल्मे दीन का पता नहीं चलता बल्कि यह पता चलता है कि इस आदमी की निगाह कायनात के ऊपर है। इस वाक्य से यह पता चलता है कि मौला की निगाह पूरी कायनात। मौला ये बताइए कि बकरी नजीस जानवर, कुत्ता पाक जानवर, इन दोनों के क्रास से एक बच्चा पैदा हो गया। अब ज़हनियत देखिए आज के जमाने में हो रहा है, ये उस वक्त सोचे बैठे हुए थे कि एक बकरी है पाक जानवर, कुत्ता नजीस, इन दोनों के क्रास से एक बच्चा पैदा हो रहा है। मौला बताइए कि इसे पाक माना जाए कि नजीस? है ना मसला भाई, बकरी है पाक जानवर, छूना भी जाए खाना भी जाए, कुत्ता दोनों सूरतों में हराम, तो इन दोनों के क्रास से एक बच्चा पैदा हो गया, बताइए क्या किया जाए? पाक माना जाए कि नजीस माना जाए? सवाल देखिए, आप किसी मुज्तहिद से सवाल कर लीजिए तो उसे सोचना पड़ेगा, अगर उसकी निगाह में ना हो सोचना पड़ेगा, अरसा लगेगा, लेकिन ज़हन में बात नहीं आ सकती, इसलिए कि इसका ताल्लुक सिर्फ इल्मे दीन से नहीं है बल्कि इल्मे हैवानात से भी है। यानी जानवरों का भी इल्म पूरा पूरा इंसान के पास हो तो जवाब दे सकता है कि नहीं? सिर्फ इल्मे दीन से नहीं है बल्कि इसका ताल्लुक इल्मे दुनिया से भी है, कायनात से भी है। जोग्राफिया के बारे में मालूमात हो, हैवानात के बारे में भी मालूमात हो, उनकी फितरत के बारे में भी जानता हो, उनके नेचर का भी इल्म रखता हो, तब जवाब दे सकता। मौला बताइए एक पैर जमीन पे दूसरा पैर रकाब में, कैसा जानवर कहां का? इसका तो जवाब बड़ा आसान है, जा तजुर्बा कर ले पता चल। वो कैसे? इसके सामने पानी रख दे, इसके सामने पानी रख दे कि ये पानी पिए, देख ले पानी कैसे पीता है। आप देखिए जवाब कितना इजीली दिया जा रहा है, पानी रख दे देख ले पानी कैसे पीता है। अगर मुंह लगा के पानी पिए तो बकरी, और अगर जबान से चाट के पानी पिए तो कुत्ता। तवज्जो रखिएगा, आप गौर करें कितना कितने सहल अंदाज में जवाब दिया गया कि उसके सामने पानी रख दे, पानी रख के देख ले, अगर जबान से चाट के पानी पिए तो कुत्ता है, जबान से चाट के पानी पीने की फितरत कुत्ते की है, और अगर मुंह लगा के पानी पिए तो बेशक बकरी है, पाक है। लेकिन जवाब मिल गया था, चले जाना चाहिए। मैंने अर्ज किया ना कि जवाब इल्म हासिल करने के लिए आए तब जाता है, लेकिन जब सामने वाले की अजमत को घटाने के लिए आए तो बहस करता, तय करके आया था, कहने लगे मौला करके देख लिया, कभी इस तरह पानी पीता है कभी उस तरह पानी पीता है। आप गौर करें, देखिए आप, मैंने जो जुमला कहा अपनी तरफ से नहीं कहा ये बात कि मौला से जो सवाल हुआ है वो इल्म हासिल करने के लिए नहीं बल्कि अली इब्ने अबी तालिब की अजमत को घटाने के लिए हुआ है, है? कि मौला मैंने आजमा के देख लिया, कभी इस तरीके से पानी पीता है कभी उस तरीके से पानी पीता है। कहा ठीक कोई बात नहीं, दूसरा तरीका बता देता हूं, इसको दौड़ा दे, इतना दौड़ा दे कि ये थक जाए, और जब थक जाए तो ये देख कि ये हांफता कैसे है। और करें आप हांफता कैसे? अगर जबान निकाल के हांफे तो कुत्ते के हुक्म में कुत्ता है नजिस, और अगर बगैर जबान निकाले हांफे तो बकरी है, बकरी है पाक। और करें आप देखिए नेचर किस तरीके से फितरत बताई जा रही है जानवरों की। मैंने अर्ज किया कि इल्म हासिल करने के लिए तो आया, कहने का मौला आजमा के देख लिया, कभी इस तरह हांफता है तो कभी उस तरह हांफता है, कभी इस तरह हांफता है तो कभी उस तरह हांफता है। अच्छा ये दो तरीके तूने आजमा लिया, तीसरा तरीका बता देता हूं। वो क्या? कैसे बैठते हुए देख ले कैसे बैठता है, बैठते हुए देख ले कैसे बैठता है। अगर आगे के दोनों पैर तोड़ के बैठे तो बकरी के हुक्म में पाक जानवर है, और अगर फैला के बैठे या खड़ा रखे पैर तो कुत्ते के हुक्म में नजिस है कि नहीं? ये फितरत देखें आप नेचर। कहने का मौला कभी इस तरह बैठता कभी उस तरह बैठता, उसे एक बात मिल गई थी कि इस तरह उस तरह के भाई, इसी तरीके से मौलाए कायनात से पूछते रहेंगे, फंसाए रहेंगे मौलाए कायनात का। मौला वो भी देख चुका कभी इस तरीके से बैठता कभी उस तरीके से। कहा अच्छा ऐसा? चौथा तरीका सुन ले, कई तरीका मौला ने बताया। कहा चौथा तरीका सुन ले। कहा वो क्या? कैसे? रफे हाजत के वक्त देख ले। बकरी एक खास अंदाज है कुत्ते का, एक बकरी का आम अंदाज है कुत्ते का एक खास अंदाज है। का उस तरह तो कुत्ते के हुक्म में, इस तरह तो बकरी के हुक्म में। का मौला कभी इस तरह कभी उस तरह। अब अली की पेशानी पे बल पड़ गया, तू अली का इम्तिहान ले रहा है। कसम खुदा की अगर कयामत तक तू पूछता रहता अली फर्क बताता रहता, लेकिन तू इल्म हासिल करने के लिए नहीं आया, अली का इम्तिहान लेने के लिए आया। तो ले आखिरी जवाब तुझे दे रहा हूं, जा इसका पेट चाक करके देख लेना, अगर पेट के अंदर से अतड़ियां वगैरह निकले तो बकरी के हुक्म में, न निकले तो कुत्ते के हुक्म में। अब
अब नहीं कह सकता था कभी इस तरह कभी उस तरह, एक तलवार पकड़ मोहम्मद वाले मोहम्मद फरमाया। तो सवाल करने वाला काहे के लिए आया, इल्म हासिल करने के लिए नहीं आया, बल्कि काहे के लिए अली इब्न अबी तालिब का इम्तिहान लिया जा सके। सलूनी सलूनी का दावा करना यह मामूली बात है, यह मामूली बात है कि अली इब्न अबी तालिब मिंबर पे आके सरेआम दावा कर रहे हैं सलूनी सलूनी कबला, जो पूछना चाहो पूछो, मैं तुम्हारे सवालों के जवाब देने के लिए तैयार हूं। और कैसे कैसे सवाल किए गए और कैसे कैसे जवाब मौलाए कायनात दीजिए, मैं बहरहाल उस मकाम तक नहीं लेके जाना चाहता आपको, वरना गुफ्तगु मेरी तूल पकड़ जाएगी और मैं कहीं से कहीं निकल जाऊंगा। तो अब मौला मिंबर पे ये खुतबा दे रहे हैं कि कायनात का कोई इंसान ऐसा नहीं कि जिसकी कोई हसरत ना हो। खड़ा हो जाता मौला, आपकी भी कोई हसरत है? कहा बेशक मेरी दो हसरतें। अली कह रहे हैं मेरी दो हसरतें, लेकिन आप हसरतें सुनिए। कहा मेरी दो हसरतें, पहली हसरत यह है कि मैं जितना जानता था वैसा मुझसे सवाल नहीं हुआ, तवज्जो रखिएगा। दूसरी हसरत मेरी यह है कि मैं जितना दे सकता था उतना मुझसे मांगा नहीं गया। एक सलावत पढ़ मोहम्मद वाले मोहम्मद। अली इब्न अबी तालिब की हसरतें देखिए कि अली को हसरत है भी तो क्या है कि मैं जितना जानता था वैसा सवाल मुझसे नहीं किया गया, जितना मैं दे सकता था उतना मुझसे मांगा नहीं गया। आप गौर कीजिएगा, आम दुनिया की हसरतों में और अली इब्न अबी तालिब और अहले बैत की हसरतों का फर्क मुलाहिदा फरमाइए। हमारी हसरतें होती हैं कुछ मिल जाने के लिए कि ये मिल जाए वो मिल जाए, तवज्जो रखिएगा। हमारे पास ये नहीं है ये आ जाए, हमारे पास वो नहीं है वो आ जाए, हमें ये चीज मिल जाए, हमारी हसरतें ये है। लेकिन अहले बैत की हसरतें कुछ लेने के लिए नहीं होती, जब भी होती है कुछ अता करने के लिए होती है। एक सलावत पढ़ मोहम्मद वाले मोहम्मद। यह है इल्म का मरहला इनकी, यह अजमत इनका। सवाल करने वाला सवाल कर रहा है, मौला आपके सबसे बड़े दुश्मन का नाम क्या है? हम और आप हो तो एक फेरिस मुरतब कर लेंगे, सबसे बड़ा दुश्मन यह है, उसके बाद यह है, उसके बाद यह है, उसके बाद यह है। लेकिन जब इमाम से सवाल हुआ, इमाम ने किसी मिज़दाक को मुय्यन नहीं किया बल्कि मफहूम को बताया। कहा मेरे सबसे बड़े दुश्मन का नाम है जहालत, मेरे सबसे बड़े दुश्मन का नाम है जहालत। अगर जहालत ना होती तो ये हमें मान लेते। और कीजिएगा, अगर ये अहले बैत को नहीं मान रहे हैं तो सबब है जहालत। लेकिन आप गौर करें, एक उन्वान दुश्मनों के लिए, दूसरा उन्वान हमारे और आपके लिए। तवज्जो रखिएगा, खाली अहले बैत को मानना नहीं है बल्कि अहले बैत को पहचानना भी है। तवज्जो रखिएगा, अगर उनके पास जहालत ना होती तो वो अहले बैत को मान लेते, अगर हमारे पास जहालत ना होती तो हम अहले बैत को पहचान लेते। तवज्जो रखिएगा, अगर वो मान नहीं रहे हैं तो सबब है जहालत, अगर हम सही से पहचान नहीं पा रहे हैं तो सबब है जहालत। एक सलावत पढ़ मोहम्मद वाले मोहम्मद। फरमाया इसके अलावा कोई और चीज है कि हमने नबी को भेजा युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, कि किताब और हिकमत मौलाए का। आप और करें, किताब और हिकमत, इल्म हिकमत के साथ हो तो फायदा देता है, वरना इल्म अगर हिकमत के बगैर हो तो आम तौर पे ऐसा होता है कि इंसान तकब्बुर और गुरूर का शिकार हो जाता है। नतीजा क्या निकलता है कि इंसान के इल्म हासिल करने का सिलसिला मुनकता और खत्म हो जाता है। अब इल्म में इजाफा नहीं होता बल्कि ठहर जाता है इल्म हिकमत के साथ। अब ये नबी की शान है कि कहीं इरशाद फरमाया अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, कहीं इरशाद फरमाया अना दारुल हिकमा व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूं अली उसके दरवाजा, मैं हिकमत का घर हूं तो अली उसके दरवाजा। हिकमत का घर दरवाजा अली, शहर का इल्म का शहर दरवाजा अली इब्न अबी तालिब। और इसी की बुनियाद पे एक अली के चाहने वाले ने अब्बासी खलीफा के सवाल का जवाब दिया था। उसने कहा कि तुम अली इब्न अबी तालिब के बारे में इतनी फजीलतें जो बयान करते हो, ये बताओ क्या कभी अली इब्न अबी तालिब के पास जिब्रील आए? उस्ताद बताते हो जिब्रील जनाब मौलाए कायनात के वो उस्ताद थे, कभी जिब्रील आए उनके पास? तो उसने पलट के सवाल किया, ये बताओ कभी रसूल के पास जिब्रील आए? कहे क्या बात करता है, 24,000 मरतबा आए। कहा अगर 24,000 मरतबा नबी के पास आए तो 48,000 मरतबा अली के पास आए।
कहेंगे वो कैसे, कहा तूने ये हदीस नहीं सुनी, अना मदीनतुल इल्म व अलीउन बाबा, जिब्रील आए तो अली से होके, गए तो अली से होके, एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद, आमीन अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, अना मदीनतुल इल्म व अलीउन बाबा। सामने वाला जब मुहक्किकीन ने मौलाए कायनात की जिंदगी के ऊपर तहकीक की, तो आप दो दो तहकीक में आपकी खिदमत में पेश करूंगा। एक तहकीक जब तहकीक करने के बाद कहने लगा कि हमने कायनात की हर शख्सियत के बारे में तजिया करके देख लिया उसकी पूरी हिस्ट्री को, अगर हमें कोई बहुत बड़ा आलिम नजर आया तो शुजा नहीं नजर आया, और अगर शुजा नजर आया तो आलिम नजर नहीं आया। गौर करें अजीदाने गिरामी, अगर इल्म के मैदान में इतना आगे चला गया तो हमें तलवार का धनी नजर नहीं आया वो शख्स, लेकिन अगर कोई तलवार का धनी नजर आया तो हमें इल्म के मामले में उस मेयार का हमने उसे नहीं पाया। तन्हा अली इब्ने अबी तालिब के, तवज्जो रखिएगा, जब अली का इल्म बोला तो अली के मुकाबले में कोई ठहर ना सका, जब अली की तलवार उठी तो अली के मुकाबले में कोई रुक ना सका। तवज्जो रखिएगा, तन्हा अली इब्ने अबी तालिब है कि जिनके इल्म पे भी एक दरवाजा गवा, जिनकी शुजात पे भी एक दरवाजा गवा। मैं क्या कर रहा हूं जाने ग्राम, तन्हा अली इब्ने अबी तालिब के जिनके इल्म पे भी दरवाजा गवा, जिनकी शुजात पे भी दरवाजा गवा, अली के इल्म पे मदीनतुल इल्म गवा, अली की शुजात पे बाबे खैबर गवा। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद, जहां तक लाना चाहता तो वहां तक लेकर के आया। ये हमारा और आपका कसूर है। एक चीज होती है इंसान के अंदर गुस्सा, और एक चीज होती है रहम। ये दोनों चीजें इंसान के अंदर फितरतन नेचर की तरफ से हर इंसान को अल्लाह ने वदियत की है ना, गुस्सा भी है और रहम भी। और इन दो चीजों का जो तआदुल होता है वही इंसान को इंसान बनाए रखता है। कहा जाता है इन तीनों दोनों चीजों को बैलेंस में रहना चाहिए। यह भी ना हो कि इंसान से बिल्कुल गुस्सा खत्म हो जाए, यह भी ना हो कि इंसान से बिल्कुल रहम खत्म हो जाए। अगर इंसान से बिल्कुल गुस्सा खत्म हो जाए तो चूहे से ज्यादा की हैसियत इंसान की नहीं है, है कि नहीं। और अगर इंसान से बिल्कुल रहम खत्म हो जाए तो इंसान पक्षी जानवर बन जाए। तो इंसान को जो शय, यानी दोनों सूरत में है हैवानियत, है कि नहीं, दोनों सूरत में हैवानियत। अगर इन्हें तादुल में रखा जाए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज का नाम है। गुस्सा भी साथ में हो और तादुल, और इसके साथ साथ रहमो करम, दोनों चीजें एक साथ होनी चाहिए। इसलिए कि अल्लाह को दोनों चीजों से काम है और अल्लाह दोनों चीजों का काम लेता है इंसान से, कहीं गुस्से का काम लेता है तो कहीं रहमो करम का। इनको तादुल में रखना यही बहुत बड़ी चीज है। हम लोगों की फितरत क्या है, अब जरा सा अपने नेचर की तरफ आ जाइए। हम लोग इस सदी में, जिस सदी में जिंदगी बसर कर रहे हैं, हर तरह, चाहे वो कोई भी हमारा जिंदगी का माहौल हो या फिर टीवी हो वगैरह वगैरह, हर तरफ लड़ाई झगड़े के अलावा कुछ नहीं है, है कि नहीं। हर तरफ फसाद, जंग, ये वो, तो हमारा नेचर भी वैसे ही बन चुका है। नतीजा ये कि हम मजलिसों में भी आते हैं तो मौलाना से सिफारिश करते हैं, मौलाना जंग खैबर पढ़िएगा, जंग खंदक सुनाइएगा, ये बताइए कि आमिर इब्न अब्दौ को कैसे मारा, ये बताइए कि मरहबो अंतर का सर्कल, बेशक जरूरी है बताना, मैं नहीं कह रहा हूं बताना, लेकिन ये सारी चीजें अली इब्न अबी तालिब के फजाइल को उतना आश्कार नहीं करती कि जितना हम और आप तसव्वुर करते हैं। गौर कीजिएगा, शुजात बेशक इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज का नाम है शुजात, होनी चाहिए हर इंसान के सब पास शुजात, लेकिन शुजात सबके लिए फजीलत हो, अली इब्न अबी तालिब के लिए फजीलत की बात नहीं है। मैं आपकी खिदमत में करूं पूरी जिम्मेदारी से, हर एक के लिए फजीलत की बात हो, लेकिन अली इब्न अबी तालिब के लिए मामूली चीज का नाम है, कोई बहुत बड़ी चीज का नाम, बहुत बड़ी फजीलत नहीं है अली इब्न अबी तालिब के लिए। भई ये फितरत सी बात है ना, फितरी सी बात है। बहुत सी चीजें होती है कि जो आपके लिए इस लायक है कि आप उस पर फख्र कीजिए और आप उसे अपने लिए फजीलत समझ रहे, लेकिन मेरे लिए फजीलत की चीज नहीं है, मामूली चीज का नाम है। बहुत सी चीजें ऐसी होती है जिसे हम अपने लिए फजीलत की चीज समझ रहे लेकिन आपके लिए मामूली चीज का नाम है, है कि नहीं। बहुत सी ऐसी चीजें होती जिसके रुतबे हो सिवा उसको सिवा मुश्किल है, है कि नहीं। जिसके रुतबे, रुतबे के एतबार से फजीलत उसका तायुन होता है। शुजात हर एक के लिए फजीलत हो, अली इब्न अबी तालिब के लिए मामूली चीज का नाम है। इसको मैं अपने नौजवानों तक मिसाल से पेश कर दूं, बेउनवाने मिसाल, कि अगर मान लीजिए मैं
चीफ मिनिस्टर बन जाऊं या कहीं एक मेरा घर हो, मैं एक मामूली आदमी रहूं। मेरे घर पे अगर मान लीजिए हमारे यहां होता है, यहां पे गवर्नर होता है, अगर आपके घर का कोई गवर्नर आ जाए किसी स्टेट का, कोई स्टेट का मालिक आपके घर पहुंच जाए, तो आप तसव्वुर कीजिए ये आपके लिए भाई से फजीलत है कि नहीं है, है कि नहीं? मोहल्ले में आदमी सीना चौड़ा करके टहलेगा कि हमारे घर तो आए थे, किसमें जरूरत है जब हमसे बात कर सके, गुफ्तगू कर सके, ड्राइंग रूम में ये बड़ी सी फोटो लगेगी उनके साथ, है कि नहीं? ये क्यों कर रहे हैं आप? क्योंकि आप अपने लिए उसे भाई से फजीलत समझते हैं, है ना? इसीलिए तो कि आप उसे अपने लिए भाई से फजीलत समझते हैं, उनका घर आना आपके घर में, तवज्जो रखिएगा। लेकिन अगर किसी स्टेट के गवर्नर के घर के ऊपर कोई एसपी डीएसपी पहुंच जाए, किसी शहर का पहुंच जाए, तो क्या ये गवर्नर के लिए फख्र की बात होगी कि हमारे घर पे फला शहर का एसपी या डीएसपी आया था? फख्र की बात? मां भैया ये तो मामूली बात है, इसे तो मेरे घर पे आना ही है, नहीं आएगा तो जाएगा कहां? तवज्जो रखिएगा, ये गवर्नर के लिए फख्र की बात नहीं होगी, तवज्जो रखिएगा। फजीलत हर एक के लिए, शुजात हर एक के लिए फजीलत हो, अली के लिए मामूली चीज का नाम है। अली ने शुजात को इख्तियार करके शुजात को मेरा जता कर दिया। तवज्जो रखिए मैं क्या अर्ज कर रहा हूं, शुजात हर एक के लिए फजीलत हो, अली के लिए। इनके घर का हर बच्चा अली है, जिसके सर पे ये हाथ फेर दे उसे मालिक अश्तर कहा जाता है। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद, जिसके सर पे ये हाथ फेर दे उसे मालिक अश्तर कहते हैं। तो अली का आलम क्या होगा? तो अली इब्न अबी तालिब, जिसके सर पे जिसको परवरिश कर दे, जिसको अपने घर में पाल ले, जिसको चंद फनून जंग सिखा दे, उसे मालिक अश्तर कायनात कहती है। खुद अली के शुजात का आलम क्या होगा? आप तसव्वुर कीजिएगा जाने गिरा में। तो शुजात हर एक के लिए अजमत की बात हो। अली मुगीरा इब्न शैबा अस्हाब के साथ मौलाए कायनात बैठे हुए हैं, आया आके अली के गरेबान में हाथ डाल के अली इब्न अबी तालिब को खड़ा कर दिया। अस्हाब का मजमा, चाहने वाले अफराद सहाबी मौजूद, तलवारें निकल आई, सर कलम कर दिया जाएगा। हाथ के इशारे से अली ने रोक दिया, रुक जाओ, खामोश कर दिया। लेकिन दफतन अबूजर की निगाह सलमान पे पड़ी, तो देखा सलमान बैठे मुस्कुरा रहे हैं, सलमान बैठे मुस्कुरा रहे। अबूजर को गुस्सा हो गया, सलमान अली के गरेबान में हाथ डाला जा रहा है और तुम मुस्कुरा रहे हो? कहा इस बात पे मुस्कुरा नहीं रहा हूं, बल्कि अपनी अकल पे हंसी आ रही है। कहा तुम्हें अपनी अकल? कहा हां, कल जंग खैबर में मैंने अली को दो उंगलियों पर दरवाजा उठाए हुए देखा था, तो मैंने यह सोचा कि अली कितनी बहादुर शख्सियत का नाम है। आज मुझे अपनी अकल पे हंसी आ रही है कि मैंने अली की ताकत का गलत अंदाजा लगाया था, अली उससे कहीं ज्यादा बहादुर शख्सियत का नाम है। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। आप गौर करें अजीजाने गिरामी, इस जुमले के अंदर एक समंदर पे नहा, हर एक के लिए फजीलत। एक जुमला मैंने आपकी खिदमत में एक मुहक्किकीन का, आज के दौर के मुहक्किकीन का बयान किया कि कहने वाला कहता है कि जहां शुजात हो वहां इल्म नजर नहीं आता, जहां इल्म हो वहां शुजात नजर नहीं आती। लेकिन जिस शख्सियत में ये दोनों चीजें एक साथ अपनी मेराज के साथ जमा हो गई, उसे अली इब्न अबी तालिब कहा जाता। दूसरा कि जब लोगों ने तहकीक किया अली के फजाइल और कमालात के ऊपर, मौलाए कायनात की शख्सियत में जितने फजाइल और जितने कमालात और जितने हुनर पाए जाते थे, जब उनके ऊपर तहकीक की, तो कहने वाला कहता है कि तमाम फजाइल और कमालात में, ये उसके एतबार से दो फजीलतें ऐसी हैं अली इब्न अबी तालिब के अंदर कि जो अली को अली बनाए हुए हैं, अली को अली बनाए हुए। कब वो कौन सी दो फजीलतें? लिखने वाला लिखता है कि एक का नाम है इबादत अली इब्न अबी तालिब, दूसरे का नाम है अदालत अली इब्न अबी तालिब। और करें हजदाने के नाम, एक का नाम है अदालत, दो फजीलतें ऐसी कि जो अली इब्न अबी तालिब को अली बनाए हुए। तमाम फजीलतों में जो सूरज की तरह से चमक रही हैं, उनमें से दो फजीलतें, एक का नाम है इबादत अली इब्न अबी तालिब। रुक जाइए, अदालत अहम तरीन मरहला है। अच्छे अच्छों के पैरों में हमें इस मैदान में लफ्ज़िश नजर आई, लेकिन जिसने कायनात से अपनी अदालत का कलिमा पढ़वा लिया, दुश्मन को कहना पड़ा कुतला अली इब्न अबी तालिब फी मेहराब ही लशिद्दत अदले, अली को अगर मेहराब इबादत में शहीद किया गया तो उनकी अदालत की वजह से।
अदालत की वजह से, यानी अगर इतने अली आदिल न होते तो अली की शायद शहादत वाकई ना होती। अदालत की बुनियाद पे कभी मौका मिलेगा तो इस हवाले से भी कि अदालत है क्या और अदालत का मफहूम क्या है, इस हवाले से आपकी खिदमत में गुफ्तगू करूंगा, लेकिन आज बात खत्म होने वाला है मेरा वक्त और इसी दरमियान में मुझे गुफ्तगू खत्म करना है। एक अदालत है अली बिन अबी तालिब, जिस मसले पे गुफ्तगू करनी वो है इबादत। दूसरी इबादत, मेरे सवाल का जवाब दीजिए, इबादत यानी मौलाए कायनात की इबादत, इबादत का मफहूम क्या है, मफहूम इबादत क्या है? मौलाए कायनात की इबादत के हवाले से अगर तारीफ देखिएगा तो अपनों ने भी लिखा दुश्मनों ने भी लिखा कि एक एक रात में हजार हजार तकबीरों की आवाजें है ना, एक एक रात में हजार हजार तकबीरों की आवाजें, ये तो रात का मामला हो गया। कोई तारीख ऐसी भी दिखाइए कि जो ये बताए कि सुबह से लेकर के शाम तक भी अली मस्जिद में नमाजें पढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। कोई तारीख ऐसी दिखाइए कि सुबह से लेकर के शाम तक अली इब्न अबी तालिब मस्जिद में नमाज। अब देखिए मैं जुमला कहूंगा, आप इसका समझना ना समझना ये आपकी जिम्मेदारी, कि सुबह से लेकर के शाम तक नमाजें पढ़ रहे हो, कोई तारीख है ऐसी देखा आपने? अगर ऐसा है तो फिर यहूदी के बाग में पानी कौन देता था, अपने अहलो अयाल के लिए आजूके का इंतजाम कौन करता था, लोगों की मुश्किलात को हल कौन करता था, लोगों की मसीहाई कौन करता था, सवालों के जवाब कौन देता था, इल्म का खजाना कौन लुटाता था? रात के हवाले से आपको मिल जाएगा, लेकिन दिन के हवाले से वाजिबी नमाजों के अलावा आप कहीं दिखा नहीं सकते मुझे। मैंने बहुत देखा है इसके हवाले से, तारीख में बहुत पढ़ी इसके हवाले से, लेकिन कहीं नजर नहीं आएगा। फिर ये कहने वाला क्या कह रहा है कि जो शय अली इब्न अबी तालिब को अली बनाए हुए है वो है इबादत। तो मैं गौर करके सिर्फ एक नतीजे पे पहुंचा, एक नतीजे पे पहुंचा कि जिसे फ्री में खुदाई मिल रही हो वो नमाज पढ़ रहा है। गौर करें आप इस जुमले की अहमियत का अंदाजा करें कि जिसे फ्री में खुदाई मिल रही हो वो सजदा रेत है और अल्लाह का सजदा कर रहा और अल्लाह की वैदानियत का ऐलान कर रहा। कमाल ये है, कोई मनसब न मिले ओहदा न मिले उसके बाद साबित कदम रहना आसान है, लेकिन ओहदा मिल रहा हो उसे ठुकरा के सजदा करना, ये खुदाई की अहमियत आप जानते हैं। नमरूद पैसे लुटा रहा था कि मुझे खुदा कहा जाए, तवज्जो रखिएगा, शद्दाद और फिरौन अपनी पूरी हुकूमत देने को तैयार था कि मुझे खुदा मान लो, वही खुदाई अली को फ्री में मिल रही थी और अली ठोकर मार के सजदा कर रहे थे। तवज्जो रखिएगा, वही खुदाई अली को फ्री में, बांटे नहीं थे पैसे कि कहने वालों ने कहा अली खुदा है। तवज्जो रखिएगा, और आप गौर करें कंबर के साथ चले जा रहे हैं मैदान के अंदर, मदीनतुल मआजिज किताब का नाम, कंबर के साथ चले जा रहे हैं, कब्र के पास पहुंचे अली इब्न अबी तालिब, एक कब्र के पास पहुंचे, कंबर इसे जिंदा कर दूं मौला साहिब अख्तियार बिस्मिल्लाह जिंदा कर दीजिए, एक ठोकर मारी साहिब कब्र उठ बैठा, सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम या अमीर अल मोमिनीन कहता हूं, खैरियत पूछी, वहां के हालात पूछे, उसके घर बार की खैरियत उसे दी, वापस चला जा, वो वापस चला गया। आगे बढ़े एक कब्र के पास और पहुंचे, आप इसकी आजमत समाज फरमाइए, बड़ा ये नफ्स को कंट्रोल करने वाला मामला है। हमारे और आप तक जब कोई फजीलत आती है ना तो हम अपनी औकात भूल जाते हैं, है कि नहीं, कोई भी इंसान हो अपनी औकात भूल जाता है, ये भूल जाता है कि देने वाला कौन है, कहां से मिल रही है, उसकी खुसूसियत और उसके अता को छुपा के अपनी फजीलतों को जाहिर करते हैं। हमारा और आपका नेचर ये कंबर इसे भी जिंदा कर दूंगा, मौला साहिब अख्तियार फिर ठोकर मारी वोट के बैठ गया, अस्सलाम अलैकुम या अमीर अल मोमिनीन सलाम करता हुआ, मौलाए कायनात ने उसे जवाब सलाम दिया, वापस कब्र में भेज दिया, और आगे बढ़े कहा इसे भी जिंदा कर दूं, कहा मौला साहिब अख्तियार है जिंदा कर दी। अब अली का अंदाज बदल गया, मुसल्ला बिछाया, दो रकत नमाज पढ़ी, दो रकत नमाज पढ़ने के बाद हाथों को बुलंद किया, दुआ करते हैं मेरे माबूद तुझे तेरे मोहम्मद हबीब खुदा का वास्ता, इस मुर्दे को जिंदा कर दे, और इधर दुआ तमाम नहीं होने पाई थी कि वो उठ के बैठ गया, दो रकत नमाज पढ़ी दुआ कर रहे हैं रसूल खुदा का वास्ता दे, वो उठ के बैठ गया, अस्सलाम वालेकुम या अमीर अल मोमिनीन, उससे भी खैरियत पूछी, उसके घर के हालात बताए, फिर वापस उसे कब्र में भेज दिया। तवज्जो रखिएगा, सुनने कौन देख रहा है, कंबर, हमारे और आप जैसा गुलाम नहीं, हम उनके गुलामों के गुलाम है, हमें तो हक नहीं है कि हम अली को अपना गुलाम, अली अपने आप को अली का गुलाम कहें, बल्कि हमें यह हक नहीं है कि हम अपने आप को कंबर का गुलाम कहें। यह मामूली नहीं है, अली इब्न अबी तालिब किसी को अपना गुलाम बना ले तो ऐसी शख्सियत है कि किसी जाहिल को अपने पास फटकने न दे, किसी बेमारिफत को अपने घर में कदम न रखने दे।
अगर कम्बर को अपना गुलाम बना रहे हैं तो आप उनकी मारिफत और आजमत का अंदाजा इस बात से लगाइए कि अली ने गुलामी के लिए कबूल किया है, अली ने गुलामी के लिए कबूल किया है। मामूली शख्सियत का नाम लेखा देखा कम्बर, लेकिन चेहरे पे इस वाकये के बाद हैरत और इस्तेजाब का आलम, इस्तेजाब का आलम, ताज्जुब हुआ कम्बर। मौलाए कायनात ने कम्बर के चेहरे को देखा, कम्बर क्या बात है, इतना ताज्जुब अंगेज चेहरा तुम्हारा क्यों हो रहा है? कहा मौला क्यों ना ताज्जुब करूं, क्यों ना मुतहय्यर हूं, मैंने आपकी दो शख्सियतें देखी, दो कमालात देखी। कहा क्या देखा तुमने? कहा आपने उन दोनों को भी जिंदा किया, इसे भी जिंदा किया, उसे भी हयात दी, उन दोनों को भी हयात दी, इसे भी हयात दी, लेकिन दोनों का अंदाज मुख्तलिफ है। उन दोनों को हयात दी तो ठोकर मार के जिंदा किया, लेकिन इसे जब हयात अता की तो नमाज पढ़ी, दो रकत नमाज पढ़ने के बाद दुआ की, हाथों को बुलंद करके मोहम्मद अरबी का वास्ता दिया, फिर जिंदा किया। कहा अंबर यही तो दुनिया को बताना है, उन दोनों को ठोकर मार के जिंदा किया ताकि दुनिया ये समझ ले कि अली मजबूर नहीं है। इसे नमाज पढ़ के जिंदा किया ताकि दुनिया ये जान ले कि अली खुदा नहीं है। एक सलावत पढ़ते मोहम्मद वाले ये नफ्स पे कंट्रोल, अल्लाह को पता है कि किसे ओहदा देना है और किसे ओहदा नहीं देना है। तवज्जो रखिएगा कि जो अपने नफ्स को मार के अल्लाह की अजमत का ऐलान करे, अल्लाह की बुजुर्गी का एतराफ कायनात से ले, अपने इल्म के जरिए से, अपने इल्म के वसीले से अल्लाह के इल्म को मनवाए, अपनी सखावत के जरिए से अल्लाह के करम का एतराफ ले, इनको देख के समझ में आता है कि वो खुदा कैसा होगा कि जिसका बंदा ऐसा है। शहरियार का फारसी का ये शेर कि अली ए हुमाय रहमत तुझे आयती खुदा रा, ज़े अली शनाख्तम मन बे खुदा कसम खुदा रा। अली ए रहमत की हवा, तू कितनी बेहतरीन निशानी है अल्लाह की, कसम खुदा की मैंने खुदा को भी पहचाना है तो अली के जरिए से। शायर कह रहा है, और वाकईयत है कि इससे बड़ी कोई निशानी नहीं हो सकती अल्लाह को पहचानने की। कायनात को देख करके अल्लाह को जाना तो जा सकता है, अल्लाह को पहचाना नहीं जा सकता। मौकी कहता है कि ये दो फजीलतें हैं कि जो अली को अली बनाए हुए हैं, एक इबादत अली इब्न अबी तालिब और एक अदालत अली इब्न अबी तालिब। लेकिन अजीजाने गिरामी एक फजीलत और है अली इब्न अबी तालिब की कि जिसको जिसके बारे में उलमा और उरफा ने लिखा है कि बेशक ये दो फजीलतें ऐसी हैं कि जो अली की शख्सियत में चार चांद लगाए हुए हैं, लेकिन एक फजीलत और, वो फजीलत क्या है? का सब्र अली इब्न अबी तालिब, सब्र अली इब्न अबी तालिब। सब्र का मफहूम बड़ा वसी है, हमारी और आपकी जबान के ऊपर यह जुमला अक्सर रहता है, किसी ने माल छीन लिया, खामोश अगर बैठ गए क्या हुआ भाई, का सब्र कर लिया, जमीन छीन ली क्या हुआ भाई, सब्र कर लिया। हकीकत यह होती है कि लड़ लड़ के जब हार जाते हैं और अब ये देखते हैं कि अब हम जीत नहीं सकते और फिर खामोश बैठ जाते हैं तो कहते हैं सब्र, हालांकि इसे सब्र नहीं कहते, मजबूरी कहा जाता है। इसे मजबूरी कहा जाए, किसी ने थप्पड़ मार दिया आपने जवाब नहीं दिया, क्यों जवाब नहीं दिया? आपका सब्र किया, सब्र नहीं किया आपने, बल्कि आपने सियासत से काम लिया, आपको पता था कि अगर जवाब देता तो शायद दो तीन और खाने पड़ते, लिहाजा खामोश, इस शराफत इसी में है कि खामोश रहो, तो हम मजबूरी को सब्र का नाम देते हैं। हकीकत इनसे सब्र नहीं कहा जाता, सब्र यह है कि हाथों में कायनात का तख्ता पलटने की ताकत हो और फिर भी इंसान खामोश रहे, इसे सब्र कहा जाता है कि कायनात का तख्ता पलटने की ताकत है हमारे अख्तियार में, हम चाहें तो जीरो रू कर दें दुश्मन को, लेकिन उसके बावजूद अगर खामोश रहे। उलमा ने कहा कि हमारे सामने दो चीजें हैं, एक का नाम है सब्र, दूसरे का नाम है शुजाअत। दो चीजें हैं, एक का नाम है सब्र और एक का नाम है शुजाअत। एक को मेराज अता की बाप ने, दूसरे को मेराज अता की बेटे ने। लिखने वाला लिखता है कि अगर सब्र देखना है तो अली इब्न अबी तालिब का देखो, शुजाअत देखनी है तो हुसैन की देखो। बड़ा गहराई में जाके जुमला कहा गया है,
अब तक जो हमारा मफहूम था और हम जो समझते थे उसके बरअक्स उलमा कह रहे हैं का नहीं, सब्र देखना है तो अली का देखो, अली का देखो, शुजात देखनी है तो हुसैन की देखो। सब्र इस उन्मान से कि जिसकी निगाहों के सामने उसकी बीवी के पहलू पे दरवाजा गिराया जाए, बेशक ये जुल्म है, अली ने सब्र किया कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन सबसे बड़ा सब्र एक आलिम के लिए यह है कि इल्म वो रखता हो और उसके मुकाबले में जाहिल मसनक के ऊपर बैठ जाए। मौलाए कायनात ने यही तो कहा था कि इस वक्त मेरे गले की हड्डी बना हुआ है, नजुल बलागा का जुमला है कि जिसे न मैं उगल सकता हूं न निगल सकता हूं। यह है मौला का सब्र। और हकीकतन अहले बैत के लिए सब्र का मरहला यही है कि सब कुछ उनके पास हो, कुरान उनके पास, हदीस उनके पास, सुन्नत उनके पास, और उन्हें तरह छोड़ दिया जाए और ऐरों गैरों से हदीसों और रिवायात और कुरान लिया जाए और अहले बैत खामोश रहे। यह है सब्र का मरहला, यह है सब्र का मरहला। कहने वाला कहता है, उलमा कहते हैं शुजात देखनी है तो हुसैन की देखो। सुबह से लेकर के असर के हंगाम तक 72 नहीं 71 जनाजे उठाने के बाद क्या किसी के बाजुओं में इतनी ताकत है कि वो शामियों को खैबर और खंदक की जंग याद दिला दे? क्या इतनी ताकत रह जाती है? कोई अपना एक मर जाए तो ऐसा महसूस होता है कि हमारे बदन जरूर निकल गई, बदन में ताकत नहीं रह जाती, इंसान उठने बैठने के लायक नहीं रह जाता। अच्छे जाए कि जिसने 71 जनाजे उठाए। हबीब जैसे दोस्त का जनाजा, मुस्लिम इब्ने औसजा जैसे रसूल के सहाबी का जनाजा, बुरैरे हमदानी का जनाजा, और ऐसा में कासिम की लाश के टुकड़े, अली अकबर के सीने से बच्ची का फल, अली असगर के गले से तीर, अब्बास के बाजू, 3 दिन की भूख और प्यास, और इतने जनाजे उठाने के बाद क्या किसी के बाजुओं में इतनी ताकत रहेगी कि तलवार उठाए तो फौज से अल अमान अल हफीज की सदा बुलंद होने लगे? फातिमा का लाल जब आया है दरे खैमा पे आखिरी रुखसत के लिए, तसव्वुर करो बीवियों का आलम क्या होगा। इससे पहले जो भी मैदान में गया सब आया है आखिरी रुखसत के लिए खैमे के दरवाजे पे, सबको बीवियों ने रुखसत किया। लेकिन अब अंदाज बदला हुआ है, कासिम आए, बीवियों ने गिरिया किया, आंसू बहाया, लेकिन दिल को ढारस थी कि अभी अब्बासो अली अकबर मौजूद हैं। अली अकबर मैदान करबला में गए, सीने पे बर्ची का फल लगा, बीवियों ने आंसू बहाया, लेकिन ये यकीन था कि अभी अली अभी अब्बास मौजूद हैं, अब्बास के बाजू काटे गए। बीवियों को यह उम्मीद थी कि अभी हुसैन मौजूद हैं, लेकिन लो अब हुसैन भी आखिरी रुखसत के लिए खैमे के दरवाजे पे खड़े हुए, आवाज दे रहे हैं, या ज़ैनबा वजा उम्मे कुलसुमा अलैकुन मिन्नी सलाम, ए ज़ैनबा उम्मे कुलसुम तुम पर हमारा सलाम आखिर हो। सोचो बीवियों का आलम क्या होगा। अपने इहाते में ले लिया। हमीद इब्ने मुस्लिम कहता है कि हुसैन इधर खैमे में दाखिल हुए, खैमे में एक कोहराम बरपा हो गया, वाह हुसैना वाह हुसैना वाह मज़लूमा वाह मज़लूमा की सदाएं बुलंद होने लगी। बड़ी देर के बाद हुसैन रुखसत होके खैमे से बाहर निकले। हाँ अज़ीज़ो अब तलवार म्यान से निकाली, हमला करते हैं अब कौम अशकिया पे और रज पड़ते जाते हैं, ए कौम अशकिया तुमने मेरे कासिम के टुकड़े टुकड़े कर दिए, ए कौम अशकिया तुमने मेरे अब्बास के बाजू काटे, तुमने मेरे अली अकबर के सीने पे बर्ची का फल मारा, तुमने मेरे अली अजहर के गले पे तीर मारा। कहते जाते हैं, हमला करते जाते हैं। तारीख कहती है कि कौम अशकिया और शामी फौजे शाम और कूफा की दीवार से टकराने लगी, अल अमान अल हफीज या हुसैन की सदाएं बुलंद होने लगी। लड़ते जाते एक एक के जनाजे पे पहुंचते हैं, कभी कासिम के जनाजे पे पहुंच के आवाज देते हैं, ए बेटा कासिम उठो क्या चचा की जंग न देखोगे, कभी अली अकबर के लाशे पे पहुंचते हैं, ए बेटा अली अकबर उठो क्या बाबा को जद्दाद शुजात न दोगे, कभी अली अब्बास के लाशे पे पहुंचते हैं, भैया अब्बास तुम्हारा भाई जंग लड़ रहा है उठो क्या अपने भाई की जंग न देखोगे। लड़ते लड़ते एक नेता आए, हुसैन अब शुजात के जौहर दिखा चुके, अब जरा सब्र के जौहर दिखाओ, तलवार का म्यान में रखना था कि भागी हुई फौज चिमटी, कोई तलवार मार रहा था, कोई तीर बरसा रहा था। अदीनो तसव्वुर करो इतनी कसीर तेदार में यजीद ने फौज करबला के मैदान में भेजी थी कि सबको देने के लिए उनके पास असलहा नहीं।
फातिमा का लाल, फातिमा का लाल घोड़े पे डगमगाने लगा। और एक मौका वो भी आया कि घोड़े से जमीन की तरफ हुसैन चले, घोड़े ने अपने आगे के दोनों पैर जमीन पे टेक दिए कि मेरे मौला का जमीन पे आने में अब मुश्किल ना हो, अरे तकलीफ ना हो। लेकिन हाय, हुसैन का लाशा जमीन तक पहुंचा कहां? इमाम जमाना ने सलाम किया, सलाम हो उस पे कि जिसका लाशा ना जमीन पे था ना जमीन पे, बल्कि तीरों के दोष पे बोल रखा। فسع عدم الذين ظلموا أي منقلب اللهم بحق محمد وأنت المحمود وبحق علي وأنت الأعلى وبحق فاطمة وأنت فاطر السماوات وبحق الحسن وأنت المحسن وبحق الحسين وأنت قديم الإحسان وبحق أئمة التسعة الطاهرين من ذرية حسين عليه السلام ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار